ख़वातीन व हज़रात, हर बलवे यूट्यूब चैनल की तरफ से डॉक्टर मुनीर अहमद बिडानी का सलाम। अल्लाह आपको खुश रखे, किसी का मोहताज न करे। आज मेरी वीडियो का टॉपिक जो है मौसम सरमा, हमारी सेहत और ग़िज़ा। आपको जैसा कि इल्म है, मौसम में बहुत तब्दीली आ चुकी है। मौसम सरमा के आते ही सर्दियों की बीमारियां, नज़ला, ज़ुकाम, दमा, खांसी, जोड़ों का दर्द ये शुरू हो चुका है। लोगों की मुझे फरमाइश यही है कि आप इसकी वीडियो बनाएं जिसके अंदर ये सर्दियों की बीमारियां जो हैं उससे हमें निजात मिल सके। हमें जो है पहले डेंगू था, डेंगू ने जान छोड़ी बड़ी मुश्किल से। अब स्मोक है ये लाहौर में बहुत फैल चुका है। लाहौर को दिल्ली के बाद दूसरा नंबर, बाज़ों का लाहौर को पहला नंबर दे जाते हैं। अब स्मोक की वजह से भी ये बीमारियां, नज़ला, ज़ुकाम, दम घुटना, आज मेरे पास काफ़ी माली आए थे कि हमारा दम घुटता है, ये स्मोक की वजह से शुरू हो चुकी है। अब मैं तरीके वाइज, तरतीब वाइज इन बीमारियों के अंदर सर्दी लगती है, कपकपी तारी होती है, ये मौसम के आने से ये शुरू हो चुकी है। अब सर्दियों के अंदर जब मौसम के अंदर तब्दीली आती है तो हमें लाजमन गर्म कपड़े इस्तेमाल करते हैं। गर्म कपड़ों के साथ साथ गर्मियों सर्दियों वाले जो है फल, जैसे मूंगफली है, ये गरीबों का दोस्त फल है, ये हर किस्म की सर्दी से आपको महफूज करता है। एक चिमचा शहद का आपको हर किस्म की सर्दी से महफूज करता है। जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो घर में सूप बना सकते हैं, चिकन कार सूप, ये सर्दी से बचाते हैं, आपका टेम्परेचर ये मेंटेन रखते हैं। इसके अलावा दमा जो है इसका सर्दियों के अंदर बहुत ज़्यादा हो जाता है, वो लोग दमे की वजह से बहुत परेशान हैं। दमा जो है इसको गर्म पानी का जितना आप पिएंगे गर्म पानी दिन में, तो आपका दमा या लंग्स की सफाई हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि दमा जो है इसके लिए HR-34 डॉक्टर मसूद वालों ने और डॉक्टर विल्मर श्वाबे जर्मनी वालों ने भी दवाएं बनाई हुई हैं। HR-34 जो है दिन में 3 कतरे, 10 कतरे दिन में 3 बार इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद है गले की खराश। गले की खराश के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ जो है वो मेथी दाना है। मेथी दाने के आधा कप, 1 कप पानी के अंदर आधा चिमचा मेथी दाने डालेंगे। उसके जब पक जाए तो उसके अंदर शहद मिला के उसके गरारे करेंगे। इसके बाद हमदर्द का जुशादा बेहतरीन चीज़ है। इसके ये भी जुशादा जो है गले की खराश, करशी का जुशादा, हमदर्द का, अजमल खां वालों का, ये गले की खराश को दूर करते हैं और इससे आपके गले की तकलीफ़ ठीक हो जाती है। इसके बाद है जोड़ों का दर्द। जोड़ों का दर्द जो है ये सर्दियों में जोड़ों के मरीज़ों को, पट्ठों के मरीज़ों को सर्दी बहुत लगती है। इसका एक फल जो है वो है काजू फल। 4 फल काजू के रोज़ खाए जाए, उससे आपकी ये जोड़ों के दर्द में भी कमी हो जाएगी। गर्म पानी से जोड़ों की टकोर की जाए। इसके बाद एक लौंग वाला तेल मैं बनाता होता हूँ। बैगन लेकर बैगन के अंदर लौंग परो दे, फिर उसके अंदर जो है जैतून का तेल या सरसों के तेल के अंदर वो जो बैगन है और लौंग लगे बैगन वो डूब जाए। वो डूब जाने से इसको गर्म करें। जब जल जाए तो ये तेल इंतई गर्म होता है जो जोड़ों के दर्दों के लिए बेहतरीन होता है। डॉक्टर मसूद हसन और डॉक्टर विल्मर श्वाबे ने जोड़ों के दर्द के लिए बेहतरीन दवाई बनाई हुई है। HR-31 10 कतरे सुबह, दोपहर, शाम इस्तेमाल करेंगे। इससे आपकी जोड़ों की तकलीफ भी ठीक हो जाएगी और जोड़ खुल जाएंगे आपके। इसके बाद हमदर्द वालों ने ओजई बनाई हुई है, ओजोलिन क्रीम भी बनाई हुई है जो जोड़ों के दर्दों में इस्तेमाल हो जाती है। सर्दियों के अंदर पानी कम पीने की वजह से कब्ज़ हो जाती है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि कब्ज़ ना होने दें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ, सलाद इस्तेमाल करें। कब्ज़ जो है ये उमूली बराज है। कब्ज़ अगर एक बार हो जाए तो फिर बहुत तंग करती है। आप 6-7 गर्म पानी के गिलास, नीम गर्म पानी के गिलास इस्तेमाल करेंगे तो कब्ज़ जो है आपकी दूर हो जाएगी।
कब्ज का बेहतरीन इलाज यह है कि 3 अंजीर रात को भिगो के रखें, सुबह वो पानी भी पी लें और अंजीर खा लें तो ये कब्ज की तकलीफ दूर हो जाएगी। इसके अलावा खून गाढ़ा हो जाता है पानी ना पीने की वजह से, तो बंदों को शुगर की तकलीफ हो जाती है। शुगर के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ कि शुगर जब हो जाए तो मेरे वाला देसी नुस्खा मैंने आपको बताया हुआ है। जामुन खुश्क, आंवला खुश्क, करेला खुश्क, तुम्मा खुश्क, इसको पीस के आधा चिमचा सर्दियों के अंदर इस्तेमाल किया जाए। ये आपकी बॉडी को भी गर्म रखेगा और आपकी शुगर, खून पतला हो जाएगा। विटामिन सी जो है ये खून को पतला करता है। ये इसके इस्तेमाल करने से आपका ये शुगर वाला मसला भी हल हो जाएगा। इस तरीके से विटामिन सी का इस्तेमाल करें। विटामिन सी जो है किसी सूरत में, किन्नू माल्टे की सूरत में, ये जूस पीने की सूरत में जितना पिएंगे आपका कब्ज भी दूर हो जाएगी, सर्दियों की तकलीफ जो है वो दूर हो जाएगी। कई लोगों को सर्दियाँ आते ही एलर्जी शुरू हो जाती है। एलर्जी से आंखों में पानी आता है, छींकें आती हैं। उनके लिए मेरी अपील है कि वो सबाडीला 30 होम्योपैथी की दवाई है। ये इसी सर्दियों की एलर्जी के लिए है, जिसमें छींकें वगैरह आती है। 10 कतरे सबाडीला 30 के 10 कतरे सुबह, दोपहर, शाम आधे कप पानी में इस्तेमाल करेंगे तो आपकी ये मामला जो है ये ठीक हो जाएंगे। इसके अलावा जैसे मैं बता चुका हूँ, खांसी बहुत सर्दियों में चेक करते हैं, तंग करती है। खांसी के लिए लोग परेशान हैं। मैंने तो ये शरबत रखा हुआ है, अपने स्टूडेंट को, टीचर को ये शरबत डॉक्टर मसूद आलू का देता हूँ। खांसी का बरेनिकाल बहुत अच्छा सिरप है जो खुश्क और तर खांसी के लिए बेहतरीन है। इसके अलावा कृषि वालों ने लाल शरबत बनाया हुआ है, हमदर्द वालों ने शरबत उनाब बनाया हुआ है। ये सारे शरबत जो है खांसी को जड़ से उखाड़ देते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जो लोग मेरे चैनल में नए आए हैं उनसे अपील है, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और लोगों को दावत दें। कमेंट्स के अंदर भी मुझे बताएं। पाकिस्तान जिंदाबाद।